5 मिनट में बन जाने वाली ये चटपटी सी चाट चलिए जल्दी से बना लेते हैं। भीगा हुआ चना लिया है, टमाटर, प्याज, हरा मिर्चा, खीरा, बॉईल किया हुआ आलू इस तरह से कट कर लेंगे। उसमें डाल देंगे चाट मसाला, नमक, लाल मिर्च पाउडर, आम पुदीने की चटनी। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा सेव भी ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसको हम सर्व करेंगे अनारदाने के साथ। बहुत ही टेस्टी सी चटपटी सी चाट बनके रेडी है। वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंजॉय करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।